इधर सीता जो थी सखियों के साथ में आई है जयमाला लेकर के। बताया है कि रंग भूमि जब सिय पगुधारी, मोहि देखि सकल नर नारी। तुलसीदास ने तो ये लिखा कि रंग भूमि जब सिय पगुधारी, मोहि देखि सकल नर नारी। यानी रंग भूमि में जब सीता जी ने कदम रखा, अब कहना तो ये है कि रामायण में हर जगह शंका है, रामायण में हर जगह शंका की बात की है। तुलसी